नमस्कार, मैं हूं आपके साथ हर्षिता मिश्रा और आप देख रहे हैं पीएमपी इंडिया न्यूज। मॉनसून की शुरुआती चंद घंटे की बारिश में ही घुटनों तक छतौना जहरगांव का मुख्य मार्ग डूब गया। बिलासपुर कवर्धा नेशनल हाईवे पर जाम लगा हुआ है। लंबी कतारों के साथ कई वाहनों के इंजन बंद हुए। नेशनल हाईवे की निर्माणाधीन सड़क में लापरवाही का खामियाजा नागरिक भुगत रहे हैं। ग्राम छतौना के ग्रामीणों का घर से निकलना दुभर हो गया है। बार बार लगातार मॉनसून की वजह से जिला प्रशासन को संज्ञान में दिया जा रहा था।